दोस्तों यहाँ पर ये बच्चे क्रिकेट खेल रहे थे, पर इनके पास बहुत अच्छा बैट नहीं होता जिससे अच्छी तरह से खेल भी नहीं पाते। तब इनमें से एक लड़का ये सब देख लेता है। पहले तो एक सुंदर सा लकड़ी का टुकेला लेता है और उस पर पेंसिल से पहले एक बैट का डिजाइन बना लेता है और उसको छीलने और काटने लगता है। दोस्तों लास्ट में लड़का इतना सुंदर बैट बना देगा जिससे आपका दिल खुश हो जाएगा। और आप इस वीडियो को लाइक तो कर ही दोगे, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर दोगे। पर दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको कोई भी कसम नहीं देने वाले। अगर आपका दिल करे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों इसने एक बैट बनाकर तैयार कर दिया जिसको घिसने लग गया है और बाद में उसकी डेंटिंग पेंटिंग भी कर देता है और उसको खेलने में यूज करता है। दोस्तों इस लड़के के लिए एक लाइक तो बनता है जो इसने इतना सुंदर बैट बना दिया है।